नमस्कार दोस्तों, सैगुरु बायोटेक में अपना स्वागत है। अपने पास आई ये मारुति अपना सिल्वर गाड़ी, जो इसका अभी कंप्रेसर में ऑयल रिफिल करना था। तो इसके लिए पूरा गैस छोड़ने की कोई ज़रूरत नहीं। ये देखो, हम चालू गाड़ी में ही अपना ऑयल रिफिल कर रहे हैं। ये देखो, अपनी एसी का ऑयल गाड़ी में रिफिल कर रहे हैं। इसके लिए आपको गैस छोड़ने की कोई ज़रूरत नहीं, आपका पैसा बच जाएगा उससे। वीडियो अगर अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करो और अपने चैनल को सब्सक्राइब करो। ऐसे ही नए नए वीडियो आपके लिए हम लेके आएंगे। धन्यवाद।